राधे राधे दोस्तों, वेलकम बैक टू जॉब टॉक विद दीदी। आई होप आप सबकी दिल्ली पुलिस बनने की तैयारी जोर शोर से चल रही होगी। तो दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2026 की ऑफिशियल आंसर की 5 फरवरी को ही रिलीज कर दी थी। एग्जाम 7 से 12 जनवरी 2026 तक चले थे। आई एम श्योर आपने अपने मार्क्स कैलकुलेट कर ही लिए होंगे, लेकिन अब असली टेंशन है रिजल्ट कब आएगा, कट ऑफ इतनी हाई क्यों जाएगी और क्या सिर्फ एग्जाम पास करना काफ़ी है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढेंगे ऑफिशियल डेटा के बेस पर। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि नेक्स्ट स्टेप बहुत ज़्यादा खतरनाक होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं कंपटीशन की। इस बार लगभग 18 से 20 लाख कैंडिडेट ने फॉर्म भरा था और अटेंडेंस अप्रॉक्स 45 से 50% रही हुई, यानी कि लगभग 9 से 10 लाख बच्चे एग्जाम में बैठे थे। लेकिन ध्यान रखिए, पोस्ट बहुत लिमिटेड है। एचसी मिनिस्ट्रियल की पोस्ट बहुत प्रेस्टाइज वाली होती हैं क्योंकि ये एक टैक्स जॉब है, इसलिए इसमें कंपटीशन किसी भी नॉर्मल पुलिस भर्ती से कहीं ज़्यादा टफ होता है। अब बात करते हैं पेपर के लेवल की। तो इस बार एसएससी ने पेपर का पैटर्न थोड़ा बैलेंस रखा था, लेकिन कुछ सेक्शंस ने पसीने छुड़ा दिए। कंप्यूटर फंडामेंटल्स की बात करें तो ये सेक्शन सबसे बड़ा गेम चेंजर रहा। एमएक्स एक्सेल और एमएक्स वर्ड ने काफ़ी डीप एंड प्रैक्टिकल सवाल पूछे थे। वहीं मैथ्स एंड रीजनिंग की बात करें तो मैथ्स मॉडरेट थी लेकिन कैलकुलेटिव भी थी। जिन बच्चों की प्रैक्टिस कम थी उनके 5 से 7 सवाल छूटे थे। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का लेवल इजी टू मॉडरेट था, लेकिन वोकैबुलरी ने काफ़ी लोगों को परेशान किया। जनरल अवेयरनेस में स्टैटिक जीके और 2025 के करंट अफेयर्स का वेटेज ज़्यादा था। ओवरऑल हम बात करें तो एग्जाम लेवल मॉडरेट था। तो दोस्तों, ध्यान से सुनिए, इस बार आपको हायर कट ऑफ के लिए तैयार रहना पड़ेगा। दिल्ली पुलिस एचसी में नेगेटिव मार्किंग और लिमिटेड सीट्स की वजह से मेरिट हमेशा ऊपर जाती है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ फॉर पेट टाइपिंग आउट ऑफ 100 जर्नल, अगर आपका रो स्कोर 74 to 78 के बीच है तभी आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी ईडब्ल्यूएस इनके लिए 70 to 75 तक कट ऑफ रह सकती है। एचसी 65 to 68 मार्क्स, एसटी 60 to 64 मार्क्स। मैं हाई कट ऑफ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के बाद ये नंबर्स और बढ़ेंगे। अगर आप इन मार्क्स के आसपास हैं तो अभी से ही अपने नेक्स्ट स्टेप की तैयारी डबल कर दीजिए। अब सवाल है कि रिजल्ट कब आएगा। तो एसएससी के करंट स्पीड को देखते हुए दिल्ली पुलिस एचसी मिनिस्ट्रियल की रिजल्ट मार्च 2026 के लास्ट वीक तक आने की पूरी संभावना है और ज़्यादा से ज़्यादा अप्रैल 2026 फर्स्ट वीक तक। नेक्स्ट स्टेप क्या है? तो दोस्तों, रिजल्ट आते ही 2 बड़ी चीज़ें होंगी। पहला पीई एंड एमटी, इसमें रेस, लॉन्ग जंप और हाई जंप होगी, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है। सेकेंड, टाइपिंग टेस्ट, द रियल फिल्टर। दोस्तों, असली खेल यहाँ से शुरू होता है। इंग्लिश टाइपिंग 30 वर्ड पर मिनट या हिंदी 25 वर्ड पर मिनट चाहिए। इसके 25 मार्क्स फाइनल मेरिट लिस्ट में जुड़ते हैं। बहुत से बच्चे 80 मार्क्स लाकर भी टाइपिंग में फेल हो जाते हैं, इसलिए अगर आपका स्कोर कट ऑफ के पास है तो टाइपिंग की प्रैक्टिस अभी से दिन में 2-2 घंटे शुरू कर दीजिए। तो ये थी दिल्ली पुलिस एचसी मिनिस्ट्रियल की पूरी जानकारी। अगर आपका रॉ स्कोर कितना बन रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, वीडियो लाइक करें और सभी अपने कैंडिडेट्स दिल्ली पुलिस एस्पिरेंट दोस्तों के साथ शेयर करें। ऑथेंटिक और फास्ट अपडेट्स के लिए जॉब टॉक विद दीदी को सब्सक्राइब ज़रूर करें।